एक दिन एक मरमेड समुंदर के जाल में फंस गई। वो जोर जोर से चिल्लाई, मदद करो, मदद करो। उस समय एक चूहा, एक कबूतर और एक तोता किनारे पर खेल रहे थे। तोता बोला, चलो उसे बचाते हैं। कबूतर ऊपर से उड़ा और जाल देखा। चूहे ने अपने तेज दांतों से जाल को काटा और तोते ने अपनी चोंच से मरमेड को बाहर निकाला। मरमेड मुस्कुराकर बोली, थैंक यू माय ब्रेव फ्रेंड्स। समुंदर ने तीनों को चमकता गोल्डन शेल गिफ्ट दिया। मॉरल, दोस्ती और हिम्मत से कोई भी मुश्किल आसान